हेलो फ्रेंड, एमिली का पौधा है जिसको हमने कटिंग से ग्रो किया था फ्रेंड। अभी इसका घर चेंज करने का टाइम आ गया है क्योंकि इसका पुराना वाला घर ख़राब हो गया था और अभी मेरे पास छोटा सा ही गमला था तो हमने सोचा इसी में इसे शिफ्ट कर दे फ्रेंड। यह पौधा कोई भी सीज़न में आप आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हो और ये पौधा बिना केयर के चलने वाला पौधा है। बिना केयर के आपके गार्डन में शान बना कर रखेगा फ्रेंड। बस इसे फुल सनलाइट में रखें और इसे उसी टाइम पानी दे जब इसकी मिट्टी पूरी तरह से सूखी हो, वरना पौधा सड़ भी सकता है। और इसे फुल सनलाइट में रखें जहाँ पे दिन की पूरी धूप आए फ्रेंड। और मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब कर दीजिएगा फ्रेंड, क्योंकि आपकी एक लाइक और एक शेयर से मेरी चैनल बहुत ग्रो कर सकती है फ्रेंड। और आप लोग की सपोर्ट की हमें बहुत ज़रूरत है, इसीलिए प्लीज़ फ्रेंड मेरी चैनल को